अस्सलाम वालेकुम प्यारे व्यूवर, कैसे हैं आप सब लोग? ठीक हैं, अल्लाह पाक का शुक्र है, हम भी ठीक हैं। आपकी खैर वफीयत चाहते हैं। जैसा कि आप लोगों को पता है कि काफ़ी अरसे से हम आप लोगों को अपना शौक़ करवा रहे हैं। तो ये देखें व्यूवर, हमने आज पेयर बाहर निकाले हुए हैं। ये लड़ रहे हैं क्योंकि एक जोड़ा अंदर है, एक बाहर है। तो ये आपस में क्योंकि घोंसला इनका था, इसी वजह से ये लड़ाई कर रहे हैं। इस वीडियो में आपको हम दिखाते हैं कि इनका अगला प्रोसेस क्या है, क्योंकि अब ब्रीडिंग का सीज़न भी चल रहा है। व्यूअर, ये हम आपको बता रहे थे कि इनका ब्रीडिंग का सीज़न अल्हम्दुलिल्लाह दोबारा स्टार्ट होने वाला है। इसलिए हमने इनको पहले अलहदा रखा हुआ था, लेकिन अब जो ये पेयर हैं ये इकट्ठे हैं, इनको खुला माहौल दे रहे हैं ताकि ये ब्रीडिंग के लिए तैयार हो जाएं, क्रॉसिंग करें। और दूसरा जो जोड़ा हम आपको दिखा रहे थे वो अपने घोंसले में डरबे में बंद खड़ा है। इनका अलहदा सेटअप है, उनका अलहदा है। तो ये आपको हम शौक करवा रहे हैं। ये देखें, आप लोग हमें प्यार देते हैं, हमारा शौक़ देखते हैं। आप लोग हमें जैसे भी पहले सपोर्ट कर रहे हैं वैसे ये सिलसिला जारी रखें। अल्लाह ताला आपको खुश रखे। इन ब्रीडिंग के हवाले से जो नई नई इन्फॉर्मेशन होगी हर वीडियो में इंशाल्लाह आपको बताएंगे स्टेप वाइज के क्या क्या प्रोसेस चल रहा है। क्योंकि मौसम अब नॉर्मल है। पिछली वीडियो में हमने आप लोगों को दिखाया था कि ये ब्रीडिंग कर रहे हैं, लेकिन कुछ मसाइल थे, नया नया शौक़ था हमारा, जिसकी वजह से हम इनकी मुकम्मल केयर नहीं कर सके। जो बच्चे निकले थे वो मर गए। एक बचा है हमारे पास, वो अल्हम्दुलिल्लाह एक्टिव है। अगली वीडियो में वो भी दिखाएंगे आप लोगों को। ये हमारे पास बहुत ही ये बस रेडी खड़ा है कि किसी न किसी तरीके मुझे जाने दें और उससे मैं लड़ाई करूं, लेकिन हम लड़ने नहीं देंगे। इस वीडियो को एंड करते हैं। अल्लाह ताला आपका हामी और नासिर हो। अल्लाह हाफिज़।